ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों और मुनाफिकों से जिहाद करो और उन पर सख्ती करो और उनका ठिकाना दोज़ख है और वो बहुत बुरी जगह है। अल्लाह ने काफिरों के लिए नूह की बीवी और लूत की बीवी की मिसाल बयान फरमाई है। ये दोनों हमारे दो नेक बंदों के घर में थी और दोनों ने उनसे खयानत की, तो वो अल्लाह के मुकाबले में उन औरतों के कुछ भी काम ना आए। और उनको हुक्म दिया गया कि दूसरे दाखिल होने वालों के साथ तुम भी दोज़ख में दाखिल हो जाओ।